दोस्तों देखिए हम एयरटेल जो कि देखिए सेटअप बॉक्स जो DTH सेटअप बॉक्स देखिए उसका प्रॉब्लम क्या है कि देखिए पिक्चर ओके देखिए साउंड नहीं है, नो साउंड। इसका प्रॉब्लम हम कैसे समाधान करेंगे देखिए इधर से देखिए हम वोल्टेज देखिए 11 वोल्ट आ रही है जो कि साउंड नहीं आ रहा है, नो साउंड। पिक्चर ओके देखिए बैड वेदर लिख रहा है देखिए डिस्प्ले में देखिए। फिर हम देखिए 5 वोल्ट देखिए रेगुलेटर के देखिए ओके है, 1 वोल्ट समथिंग दिखा रही है देखिए जो कि 14 वोल्ट ट्यून और सेक्शन जो को ट्यूनिंग पॉइंट केबल वायर के लिए 11 वोल्ट इन हो रहा है देखिए आउट हो रहा है इस आइस में 3.3 वोल्ट देखिए ओके है। देखिए 1 वोल्ट समथिंग वोल्ट जो कि प्रोसेसर के लिए सब वोल्ट बारी बारी के हम चेक कर दिया देखिए ओके है। ऑडियो वीडियो एम्पलीफायर आइस लगा रहा था देखिए इधर से देखिए इस आइस फॉल्ट होने के साउंड नहीं आएगा देखिए इस जो एम्पलीफायर आईसी जो कि फॉल्ट है, इस आईसी फॉल्ट है। इस आईसी को हम चेंज करके और एक नया आईसी उठाएंगे देखिए। उठाने के बाद हम उसको बताएंगे देखिए ऑडियो एम्पलीफायर आईसी जो कि देखिए इधर से उसको हम निकाल के नो आईस लगाएंगे, फिर चेक करेंगे साउंड ओके हुआ कि नहीं। देखिए हम पेस्ट लगा दिया देखिए आइस देखिए निकाल दिया, आइस फॉल्ट है उसको हम ओपन कर दिया देखिए। ओपन करके एक न्यू आईसी हम उठाएंगे देखिए इधर से हम उसको रख देना देखिए। फिर न्यू आईसी देखिए हम न्यू आईसी से लगाएंगे। ये न्यू आईसी देखिए इधर से डाल दिया देखिए। फिर हम चेक करेंगे एंटीना से इन करके एंटीना केबल साउंड जो कि म्यूट था, साउंड नो साउंड था, साउंड आया कि नहीं। पिक्चर तो ओके है देखिए इधर से हम चेक करके बताएंगे साउंड आया कि नहीं। देखिए टीवी है देखिए मेरे पिक्चर ओके DTH में साउंड नहीं है देखिए अभी साउंड आया कि नहीं। देखिए देखिए साउंड आ गया मेरे जो एयरटेल सेटअप बॉक्स जो फॉल्ट था सॉल्व हो गया देखिए। जो कि एम्पलीफायर ऑडियो एम्पलीफायर आईसी जो कि फॉल्ट था देखिए इधर से एम्पलीफायर आईसी फॉल्ट था जो कि फॉल्ट प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। ये वीडियो तो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मेरे वीडियो पाने के लिए नोटिफिकेशन घंटी को ऑन कर दीजिए जो कि जब भी हम मेरे वीडियो अपलोड करेंगे आप तुरंत मेरे वीडियो को देखने के लिए जान पाएंगे। रहता हूँ दोस्तों, धन्यवाद।